हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका ऑफिशियल यूट्यूब चैनल एग्जामिनर सर में। तो दोस्तों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग यूके पीएससी ने यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किया है दोस्तों। अपर निजी सचिव जो आपकी परीक्षा हुई थी दोस्तों, उसकी टाइपिंग के लिए हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण निर्देश यहाँ पे आयोग ने जारी किए हैं। तो दोस्तों, क्या क्या ये इम्पोर्टेंट निर्देश रहने वाले हैं और किन किन चीज़ों किन किन कीज़ का यहाँ पर जो है प्रयोग वर्जित है, अ, विस्तार पूर्वक बात करेंगे दोस्तों। पहले देख लेते हैं दोस्तों फर्स्ट पॉइंट। परीक्षार्थी सर्वप्रथम यह सुनिश्चित कर लें कि आपका कीबोर्ड ठीक प्रकार से कार्य कर रहा है। कीबोर्ड, सीपीयू, माउस एवं अन्य किसी समस्या के लिए टंकण परीक्षा प्रारंभ होने से पूर्व ही कक्ष निरीक्षक को अवगत करा दें तथा समस्या का समाधान करा लें। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले अपनी टाइपिंग जो है टाइपिंग स्टार्ट करने से पहले समय रहते ही आपको अपने जो है सीपीयू, कंप्यूटर, माउस, डेस्कटॉप पूरा आपको चेक कर लेना है। जो भी समस्या है वो समय रहते ही आपको सॉल्व कर लेनी है। यह भी भली भांति देख लें कि कीबोर्ड पर कैप्स लॉक की ऑफ तथा नंबर लॉक की ऑन है। तो कैप्स लॉक का आपको प्रयोग दोस्तों नहीं करना है, वह नंबर लॉक ऑन होना चाहिए, कैप्स लॉक ऑफ होना चाहिए। तो ये भी आपको जांच कर लेना है कि कहीं कैप्स लॉक ऑन तो नहीं है। अगर कैप्स लॉक ऑन होगा तो दोस्तों आपका एक सेंटेंस गलत हो जाएगा। अभ्यर्थी दूसरे की कंप्यूटर स्क्रीन को ना तो देखेंगे और ना ही आपस में बातचीत करेंगे। ऐसा करते पाए जाने अथवा कोई भी ऐसा कार्य करने जिससे परीक्षा बाधित हो को अनुचित साधन प्रयोग समझा जाएगा तथा अभ्यर्थियों के विरुद्ध उचित कार्यवाही की जाएगी। तो दोस्तों, ना ही आपको दूसरे के कंप्यूटर स्क्रीन पे देखना है और ना ही आपस में बातचीत करनी है। अगर आप ऐसे पाए जाते हैं कि आपके कारण व्यवधान उत्पन्न हो रहा है तो दोस्तों आपके विरुद्ध कार्यवाही की जाएगी। चौथा है दोस्तों, परीक्षा केंद्र पर मोबाइल फ़ोन, फोटो कैमरा, पेंजर, स्क्रीन पैन, ब्लूटूथ डिवाइस अथवा किसी भी अन्य प्रकार के संचार क्षमता वाले उपकरणों को प्रयोग करना पूर्ण रूप से वर्जित है। तो ना ही आप फ़ोन, ना ही कैमरा व ना ही कोई इलेक्ट्रिक वॉच वगैरह आप कुछ भी वहाँ लेके नहीं जा सकते, स्मार्ट वॉच वगैरह कुछ भी। पांचवा है दोस्तों, हिंदी टाइपिंग परीक्षा पेपर कृतिदेव, ये जो रहता है दोस्तों 010 के फॉन्ट एवं अंग्रेजी परीक्षा का पेपर टाइम्स न्यूज़ रोमन के फॉन्ट पर आयोजित की जाएगी। छठा है दोस्तों, हिंदी एवं अंग्रेजी टाइपिंग परीक्षा हेतु टाइपिंग परीक्षा से पूर्व अभ्यर्थी अपना अनुक्रमांक कंप्यूटर स्क्रीन पर संबंधित बॉक्स में लिखें। तत्पश्चात सबमिट बटन पर क्लिक करें। उक्त के बाद अभ्यर्थी डिटेल्स एज पर रिकॉर्ड्स के अंतर्गत अपना विवरण देख सकते हैं तथा अभ्यर्थी के लिए दिए गए इंस्ट्रक्शन पर टिक करने के पश्चात प्रोसीड फॉर टाइपिंग टेस्ट पर क्लिक करेंगे। तत्पश्चात टंकण परीक्षा हेतु 2 मिनट के डेमो का डायलॉग बॉक्स प्रसारित होगा। स्टार्ट डेमो पर क्लिक करने से स्क्रीन पर एक डेमो पैराग्राफ दिखाई देगा। तत्पश्चात नेक्स्ट पर क्लिक करके टाइपिंग करना है, जिस पर अभ्यर्थी 2 मिनट टाइपिंग करेंगे। 2 मिनट पश्चात डेमो स्वतः ही बंद हो जाएगा। डेमो में टाइपिंग विषय प्रस्तुत संज्ञान में नहीं लिया जाएगा। तो दोस्तों, 2 मिनट का आपको इसमें डेमो भी दिया जाएगा। वो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा दोस्तों, जहां आपको अपना नाम यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद 2 मिनट की आपकी जो है कि डेमो टाइपिंग होगी दोस्तों, ताकि आपका जो है कि परफॉर्मेंस देखा जाएगा। उसके बाद आपकी जो है कि रियल टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगी। डेमो बंद होने के पश्चात स्टार्ट पर क्लिक करने पर स्क्रीन में एक पैराग्राफ दिखाई देगा, जिसे देखकर परीक्षार्थी द्वारा टाइपिंग प्रारंभ करनी है। स्क्रीन के ऊपर समय दिखाया जाएगा।
हिंदी टंकण में 8000 की डिप्रेशन प्रति घंटे के मापन हेतु 10 मिनट की अवधि में क्रमशः 1333 यानी कि आपको 1333 की डिप्रेशन एवं अंग्रेजी टंकण में 9000 की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति के मापन हेतु 10 मिनट की अवधि में न्यूनतम 1500 की डिप्रेशन की गति की परीक्षा आयोजित की जाएगी। 10 मिनट की अवधि के पश्चात सॉफ्टवेयर स्वतः ही बंद हो जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर आपकी हिंदी टाइपिंग में 8000 की डिप्रेशन व इंग्लिश टाइपिंग में 9000 की डिप्रेशन चाहिए होगी, जिसके लिए आपको 10 मिनट का 10 मिनट का टाइम दोस्तों दिया जाएगा। 10 मिनट के टाइम में आपका देखा जाएगा कि अगर आप 1333 वर्ड टाइप कर पा रहे हैं, 1333 की डिप्रेशन आपकी आ रही है, तो इसका मतलब है कि आप 8000 की डिप्रेशन प्रति आवर की गति पा रहे हैं हिंदी टाइपिंग में। तो दोस्तों 10 मिनट में आपकी यहाँ पे समय अवधि देखी जाएगी। उसके बाद है दोस्तों, यदि टाइपिंग करने में त्रुटि होती है, यदि टाइपिंग करने में कोई त्रुटि होती है तो उसे बैक स्पेस की द्वारा मिटाया जा सकता है। तो दोस्तों बैक स्पेस यहाँ पे आप मिटाया जा सकता है। कई परीक्षाएं ऐसी होती है जिसमें बैक स्पेस का प्रयोग नहीं किया जाता। हिंदी टाइपिंग में गलत टाइप करने पर कंप्यूटर पर चिन्ह ये नज़र आएगा एवं अंग्रेजी टाइपिंग में गलत टाइप करने पर कंप्यूटर पर चिन्ह ये एक्स दिखाई जाएगा। इस त्रुटि को बैक स्पेस की द्वारा ठीक किया जा सकता है या अगला अक्षर सही टाइप कर आगे बढ़ा जा सकता है। इस प्रकार कोई शब्द या पंक्ति छोड़ने पर भी कंप्यूटर द्वारा उक्त चिन्ह ही टाइप किया जाएगा, इसलिए टाइपिंग करने में सावधानी आवश्यक है। तो दोस्तों अगर आप गलत टाइप करते हैं या कोई वर्ड आप स्किप करते हैं तो हिंदी में कुछ इस प्रकार का वो साइन आपको दिखाई देगा और इंग्लिश टाइपिंग में एक्स आपको दिखाई देगा अगर आप गलत टाइप करते हैं या कुछ आप स्किप करते हैं। उसके बाद दोस्तों ये कुछ सॉफ्टवेयर पर ये कुछ शॉर्टकट की दिखाई दे रही है जो कि वर्जित रहेंगे। सॉफ्टवेयर पर निम्न की कम्युनिकेशन पर प्रयोग वर्जित रहेगा। तो दोस्तों जो भी आपको ये की कॉम्बिनेशन दिख रही है दोस्तों, तो ये की कॉम्बिनेशन आपकी वर्जित रहेंगी टाइपिंग के दौरान, जैसे कि कंट्रोल प्लस F4, ऑल्ट प्लस F4, कंट्रोल प्लस एस्केप, ऑल्ट, कंट्रोल व डिलीट बटन, ये दोस्तों आपकी वर्जित रहेंगी, इनका प्रयोग आपको नहीं करना है। यदि अभ्यर्थी वर्जित की का प्रयोग करते हैं अथवा जानबूझकर कंप्यूटर्स में संचालित डाटा सोर्स कोड इत्यादि के साथ छेड़छाड़ करता है, उसे बदलता है या उसे कंप्यूटर से मिटा देता है, तो ऐसे अभ्यर्थी का अभ्यर्थन निरस्त कर इस परीक्षा से एवं आगामी परीक्षाओं से भी प्रतिवारित किया जा सकता है। अन्यथा संबंधित अभ्यर्थियों के विरुद्ध सूचना प्रौद्योगिकी की अधिनियम 2000 के अधीन भी कार्रवाई की जाएगी। तो दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है और ना ही आपको इन कीज़ का प्रयोग करना है। ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, इन कीज़ का प्रयोग आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो नोट में दिया गया दोस्तों, सॉफ्टवेयर में प्रदर्शित विषय वस्तु को ही टंकित करें, किसी भी प्रकार का परिवर्तन त्रुटिपूर्ण होगा। तो दोस्तों जो जैसा आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है एज इट इज़ आपको टाइप करना है। उसके अलावा अगर आप किसी भी प्रकार की टाइपिंग करते हैं तो वो वर्जित रहेगा। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, अपर निजी सचिव परीक्षा 2024 दिव्यांग हेतु। तो ये दिव्यांग अभ्यर्थी जो हैं दोस्तों उनके लिए यहाँ पर दिए गए हैं, तो ये भी दोस्तों आप पढ़ सकते हैं। सेम ही ये सब चीज़ें रहने वाली है दोस्तों। तो ये थी दोस्तों इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन UKPSC द्वारा जो जारी की गई है टाइपिंग परीक्षा हेतु अपर निजी सचिव। बाकी आपने अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें। बाकी अपनी तैयारी में लगे रहिए दोस्तों, जल्द ही अन्य वैकेंसियाँ भी आने वाली हैं।
बाकी पुलिस का फॉर्म जिन्होंने नहीं भरा दोस्तों, अभी समय शेष है, आप जल्दी से भर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। हेलो दोस्तों।